स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल के अंदर। आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेकर के आया हूँ जो काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर्स ने मुझे बताया है, और वो टॉपिक है नेक्सॉन के फ्रंट सस्पेंशन के अंदर रेटलिंग नॉइज़ का आना। तो दोस्तों काफ़ी सारी मेरे फ्रेंड्स हैं और मैं कुछ ऐसे नेक्सॉन ऑनर से भी मिला हूँ सर्विस सेंटर के अंदर जिनको ये प्रॉब्लम आ रही थी। अब ये प्रॉब्लम है क्या? अब प्रॉब्लम ये है कि जब भी गाड़ी कोई ख़राब रास्ते में जाती है या थोड़े गड्ढे होते हैं रास्ते में, तो फ्रंट सस्पेंशन में से आवाज़ आने लगती है, और जो आवाज़ होती है वो इतनी नॉकिंग, इतनी रेटलिंग होती है कि आपको इरिटेट कर देती है कि यार मेरी तो नई गाड़ी है फिर भी ऐसी आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों वो बहुत ही ख़राब लग रहा था, जैसे कि कोई हमारा फ्रेंड या रिलेटिव कोई भी अगर हमारे साथ हमारी गाड़ी में बैठता है और वो नॉइज़ आने लगती है और आपकी गाड़ी नई है और इस टाइप की नॉइज़ अगर आती है तो डेफिनेटली आपकी गाड़ी का इंप्रेशन ख़राब होगा, और वो बोलेंगे कि यार 12-13 लाख की गाड़ी आपने ली है और इतनी नॉइज़ अभी आ रही है, अभी तो बिल्कुल नई गाड़ी है, 10-12 हज़ार किलोमीटर ही चली है। तो ये सब प्रॉब्लम लेकर के मैं सर्विस सेंटर में गया, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये प्रॉब्लम है क्या और ये साउंड आती कहाँ से। दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, आइए फ्रेंड्स। तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो रेटलिंग नॉइज़ आती है वो आती है या तो इस साइड से या इस साइड से, और वो तभी आती है जब गड्ढे हो या रास्ता उबड़ खाबड़ हो। उस केस के अंदर आपको इस साइड से आएगी आवाज़, कभी इस साइड से आएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात इसके अंदर ये है कि वो आवाज़ रेगुलर नहीं आएगी, वो आवाज़ कभी आती है और कभी अपने आप ही बंद हो जाती है। तो इसके लिए मैं सर्विस सेंटर में गया और उन्होंने क्या बताया वो मैं आपको आगे बताता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये सेम प्रॉब्लम लेकर के मैं टाटा सर्विस सेंटर पे गया और मैंने उनको ये सेम प्रॉब्लम बताई कि मुझे किन किन कंडीशंस के अंदर ये प्रॉब्लम आती है। मैकेनिक्स को मैंने समझाया कि जब भी मैं गड्ढों में जाता हूँ या रोड ख़राब होती है तभी नॉकिंग नॉइज़ जो है वो आती है। तो फिर उन्होंने बोला कि ठीक है सर, आइए चलिए आपकी गाड़ी की एक टेस्ट ड्राइव ले लेते हैं। अब दोस्तों हुआ ये कि जब हम टेस्ट ड्राइव पे गए तब गाड़ी में कोई भी नॉइज़ नहीं आई, तो उन्होंने मुझे बोला कि सर इसमें तो कोई नॉइज़ ही नहीं है। लेकिन इसका भी सॉल्यूशन था मेरे पास दोस्तों। मैंने क्या किया हुआ था, जब ये नॉइज़ मुझे आती थी उसकी मैंने पहले से ही वीडियो रिकॉर्डिंग बना के रखी थी। तो जैसे ही मैंने उनको वीडियो रिकॉर्डिंग जो है वो दिखाई और वो नॉकिंग आवाज़ जो उसके अंदर आ रही थी, इससे उनको प्रॉब्लम पूरी समझ आ गई। अब ये मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग देखने के बाद में उन्होंने मुझे बताया कि सर इसके अंदर जो है वो स्प्रिंग शीट लगेगी, जो कि स्प्रिंग शीट आपके फ्रंट शॉकर्स के अंदर लगेगी दोस्तों, स्प्रिंग शीट। तो दोस्तों ये स्प्रिंग शीट लगाने से फ़ायदा हुआ क्या? स्प्रिंग शीट लगाने से फ़ायदा ये हुआ कि अब आप गाड़ी कैसी भी रोड कंडीशन में लेके जाओ, ऊबड़ खाबड़ रोड हो, कितने भी गड्ढे हों, तो सामने के फ्रंट सस्पेंशन में से आपको रेटलिंग जो है नॉइज़ वो आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो अगर आपको इसी तरीके की सेम प्रॉब्लम आ रही है तो सीधा आप टाटा सर्विस सेंटर में जाइए और उनको बोलिए कि फ्रंट शॉकर्स के अंदर जो है वो स्प्रिंग शीट डाल दे। या तो उनको समझ आ जाएगा, अगर नहीं आता तो आप उनको मेरी वीडियो डायरेक्ट दिखाइए। और फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट वीडियो जो है वो आने वाला है नेक्सॉन विजिबिलिटी इशू के ऊपर दोस्तों। तो आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये जो पिलर है हमारा, ये विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा स्टॉप करता है। इसका भी मैंने वर्क अराउंड ढूंढा है, तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपको इस इशू के बारे में जो वर्क अराउंड मुझे मिला है वो मैं आपको बता सकूं। इसके साथ साथ में दोस्तों मुझे आपसे एक अपील और करनी है। जैसे कि आपको पता है कि मेरा चैनल ये नया है, किसी भी नए चैनल के लिए जो वीडियोस बना रहा है उसे मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, और मैंने स्पेशली चैनल उन अपने नेक्सॉन ऑनर्स या जो लोग नेक्सॉन खरीदने का प्लान कर रहे हैं उनके लिए बनाया है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी या कहीं पे भी मैं आपकी 1% भी हेल्प कर पाया हूँ तो प्लीज़ मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, और ये मेरा प्रॉमिस है आपसे, मैं इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं वो लेकर के आता रहूँगा दोस्तों। तब तक के लिए हैव अ नाइस टाइम, हैव अ नाइस डे, हैव अ नाइस जर्नी।